हेलो फ्रेंड्स, तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास एक 5.1 होम थिएटर आया है बनने के लिए। और इसमें प्रॉब्लम था कि यहाँ पे जो इसका बेस है वो यहाँ पे ठीक से नहीं बज रहा था। यहाँ पे घर घर की आवाज़ आ रहा था। तो यहाँ पे जब स्पीकर को हमने खोल कर देखा तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं था, स्पीकर ख़राब नहीं था। तो यहाँ पे स्पीकर ख़राब ना होने के बाद भी ऐसा कर रहा था, तो यहाँ पे बोर्ड से प्रॉब्लम था। और बोर्ड को जब हम यहाँ पे अच्छे तरीके से देखे और जांच किए तो यहाँ पे पता चला एक डायोड शॉर्ट था। यहाँ पे आप देख सकते हैं आईसी के साइड में बगल में एक डायोड लगा हुआ है जो कि 5399 नंबर का लगा हुआ है। और यह डायोड शॉर्ट था। यहाँ पे इसका रीडिंग 155 ओम के लगभग था, जबकि यहाँ पे 500 ओम के लगभग रीडिंग आने चाहिए। यहाँ पे दो डायोड लगे हुए हैं, एक नेगेटिव से और एक पॉजिटिव से आउटपुट के लिए। तो यहाँ पे इन दोनों को डायोड चेक कर ले और आईसी भी ख़राब होते हैं।